दोस्तों, अगर ये भाई नहीं होता ना तो शायद मैं पहाड़ से वापस नहीं आ सकता। उन्होंने मुझे दो माल्टे खिलाए। सो मेक श्योर यू गाइस फॉलो हिम ऑन टिकटॉक विच इज मोहम्मद सईद 51। ही इज नॉट 51 ईयर ओल्ड बट दैट्स हिज यूजर नेम। सो मेक श्योर यू फॉलो हिम। أمن إسرائيل أشعل فيه بركانا تقدم يبنى أقصانا ودك الأرض نيرانا وزلزل أمن إسرائيل أشعل فيه بركانا بركانا قم زلزل زلزلة قم زلزل زلزلة قم زلزل زلزلة زلزل أمن إسرائيل السلام علیکم گائز، اس میں محمد آفاق خان اور آپ یہ ہیومن ہاپ کی شرٹ دیکھ رہے ہیں۔ یہ ساری ٹیم اس وقت جا رہی ہے سنوڈونیا، اور یہ جسے میں نے آپ کو پہلے بھی ایک میں نے ویڈیو بنائی تھی جس میں یہ اما چلڈرن اکیڈمی کے لیے فنڈ ریزنگ کے سلسلے میں پوری ٹیم جا رہی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سو لیٹس گو ٹوگیدر۔ ویلکم بیک گائز، ہمارا ماشاء اللہ تقریباً ڈیڑھ گھنٹے کا سفر ہو گیا۔ یہ ہمارے مولانا عادل فاروق صاحب ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ حضرت، ہم لوگ کہاں پہ ہیں اس وقت؟ ابھی ہم ویلز میں ہیں، ویلز میں داخل ہو گئے ہیں۔ اچھا، تقریباً آدھا گھنٹہ اور لگے گا سنوڈونیا پہنچنے میں۔ اچھا جی، ماشاء اللہ، ہم ویلز آ گئے ہیں۔ یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں جو دیکھ رہے ہیں مجھے، تو ویلز آ گئے ہیں۔ ابھی اس کے بعد ہم لوگ آگے جائیں گے، میرے خیال میں آدھے گھنٹے کا اور سفر ہے۔ یہاں پر میں آپ کو راستے میں ان کے بورڈ دکھاتا ہوں، ایسی زبان ہے کہ اگر آپ یہ الفاظ لیں گے تو زبان منہ میں پھنس جائیں گے۔ سو لیٹس گو۔ یہ جو ہمارے دوست ہیں جی، مولانا آصف صاحب، انہوں نے تمام چیزوں کو، مولانا آصف نے ہر چیز کو ماشاء اللہ آرگنائز کیا، لیکن ابھی انہوں نے ہمیں ٹوپی کروا لی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس ماں تو سمر منع کے دن بتاؤ ویڈیو کے راجے سمجھے گئے بکے اکڑے۔ تو ابھی ہم جاتے ہیں جی انشاءاللہ ویلز میں ہی ہیں، لیکن ابھی ہم کار پارک کی طرف جائیں گے۔ کار پارک میں جانے سے بعد ہم وہاں پہ گاڑی پارک کریں گے اوبویسلی۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہیومن ہوپ۔ آپ سے گزارش ہے کہ انشاءاللہ آپ جائیں، ان کے پیج کو لائک کریں، ان کی ویب سائٹ کو وزٹ کریں، ڈونیٹ کریں امہ چلڈرن اکیڈمی کے لیے انشاءاللہ۔ سو لیٹس گو ٹو دا کار پارک۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ نام میرے تو یہ منہ سے ہی نہیں نکل رہے ہیں، للن ڈوڈو کون بھی، یہ ایک چسٹر سمجھ آ رہے ہیں، باقی کے نام بڑے عجیب قسم کے ہیں۔ تو یہ ویلش زبان، آئی ڈونٹ نو ہاؤ دس۔ حضرت، یہ ویلش جو ہے یہ انگلش جیسی ہوتی ہے یا بالکل ہی مختلف ہے؟ مختلف ہے، بالکل مختلف ہے جی۔ تو کبھی اگر آپ انگلینڈ آنے کا موقع ملے یا کہیں آپ کسی ویڈیو میں کہیں دیکھیں اور وہ زبان دوسری قسم کی بول رہے ہیں تو سمجھ لیں۔ القدس لا تموتي، القدس تنادي دو
Canadians about human hope. Okay. I'm a bit out of breath. I'm a bit out of breath because of this crime. So Human Hope is a charity, registered charity in Wales and in England. Okay. We raise money for projects primarily in Pakistan. Okay. Inshallah, obviously expand to, we work in Kashmir as well. Mashallah. Mostly in Pakistan. So all this right. crime today, we're raising money for an academy in Waziristan in Wana. Okay. There's about 800 orphans who studied there. Mashallah. So through this crime we've raised about £10,000 as we're climbing, but I've just, alhamdulillah, just received news that someone has donated £2,000. Mashallah. So we'll be on £12,000, inshallah. Okay. To fund the education of one orphan for an entire year is £160. All right. Obviously, the viewers will know £160, we spend that much on probably a pair of trainers for our children. True. But with that £160, education of an orphan for the entire year. Okay. We know the hadith that the Prophet said, the one who looks after an orphan and the Prophet will be that close in Jannah, how close those two fingers are. Inshallah. So, bas, inshallah. It's not only education, I think it's also the expenses where they live, and everything. Medical. So everything's covered, everything's covered. So for that child, inshallah, everything is covered. Mashallah. So we must be raising funds for that. So I think we'll ask Mufti Sahab for the more information once we get to the point where we're not out of breath. So stay tuned, inshallah. Make sure you visit Human Hope website and for more information. Have you got the link on this video? Yes, I'll put the link. Donate to Hafiz Afar because I'm on £4,000, alhamdulillah, so far. Okay. Hafiz Afar's not that. Yeah, guys, look at this. This is not very nice, yeah? I saw thousands of subscribers. What's the point? Well, there's a point. But yeah, inshallah, make sure you donate. Inshallah. But since you are like Mufti Sahab, you don't need a YouTube channel. All you need is a WhatsApp message and you will get thousands. So stay tuned. Jazakallah. तो अभी तो पहाड़ शुरू भी नहीं हुआ, हम भाग के आए वहां से और मौलाना साहब, ओह माय गॉड, आसान नहीं है जिस तरह लगता था। डोनेट करे भाई, डोनेट करे, आसान डोनेट करे प्लीज, मेक श्योर यू डोनेट ऑन द लिंक। So I think you looked at 4 hours, maybe a minimum 5 hours. How was it, Mufti Saab? Don't ask. Now it starts properly. Okay, I thought it's finished now. Is it up there? No. Okay guys, tiyokh for watching my videos. Tiyokh bolte hain thank you ko in Welsh. Aur ye isko kya kehte hain, what were you saying? Ye kya hai, ye kya tha? Ye hum log sare rest karenge aur uske baad hum aage jayenge. I thought ki hum log aa chuke hain. So tiyokh to Human Hope and tiyokh to Iman Pharmacy for sponsoring. Tiyokh to all Mufti Saab. Tiyokh. Tiyokh, what does that mean? Thank you. Thank you for donating. Tiyokh. Jazakallah khaira. Tiyokh for donating. We just need some apple and having a bit of a rest, inshallah. And Sheikh, any message you would like to give to the audience who are watching? Well, to be honest with you, we're climbing and I was just thinking, I was telling the lads as well, you know, subhanAllah, what we're doing, obviously, a bit of a climb. It's nothing compared to what the orphans go through, man. You know, subhanAllah, no parents, no, all alone in the world. And no, your donations are what, you know, give them hope as well. So, inshallah, just please carry on donating and make Allah sure you make donate, it. Inshallah. I'm going to give the link into the description. View. Tiyokh for the view.
एथियोप में बेच दूंगा आज इनपे। माशाल्लाह गाइस, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ मौलाना साहब ने खूब साथ दिया। मेरे दोस्त शाहनवाज और मौलाना आसिफ ने तो फुल टोपी कराई, लेकिन मुझे दोनों का रद्दो बदल मिल गया। रद्दो बदल से क्या होता है, वो क्या कहते हैं उसका, नेमुल बदल रद्दो बदल नेमुल बदल मुझे मिल गया माशाल्लाह। तो अभी इन दोनों को ब्लॉक मारता हूँ दोस्तों को, और ये हमारे सईद भाई माशाल्लाह। सईद भाई अस्सलाम वालेकुम, व्हाट वुड यू लाइक टू से, हाउ इज योर hiking going on? Journey is okay. Mashallah, mashallah. We're getting there. Alhamdulillah. Yeah, it's getting harder. Will of Allah. It's getting harder. Yeah, look at guys. Oh my goodness. We'll get there. Alhamdulillah. Inshallah. You know, wherever we stop, they say just halfway left. So we started. हमने मेरे ख्याल में 10 बजे शुरू किया था, 12 बजने वाले हैं, 2 घंटे हो गए वॉक करते करते। और माशाल्लाह मौलाना साहब ने ऑक्सीजन भी कम होता जा रहा है, ठंड भी बढ़ रही है, लेकिन मौलाना साहब के साथ घूमते फिरते पता भी नहीं लग रहा, और साथ में वो ईमान ताज़ा होता जा रहा है। तो अल्लाह ताला हिदायत दे इतनी अच्छी जगह पे जाकर, उम्मीद है कि ये भी इस्लाम कबूल कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, वॉच आउट ब्रदर, वॉच आउट। सो ऑल यू गाइस हैव टू डू इज ऑब्वियसली इफ यू हैव फ्रेंड्स मेक श्योर यू डू सम हाइकिंग। इस तरह कुदरती जगहों पर जाए तो ईमान ताज़ा होता है। इससे हमें हमारे पास दूध बना बनाया आता है, हर चीज़ बनी बनाई आती है, तो कुदरत से कनेक्शन कम हो गया है। कुदरत से कनेक्शन कम हो गया है, तो इसके लिए आप आए, मेक श्योर यू डोनेट एज मच एज यू कैन। अल्लाह हाफिज फॉर नाउ ऑन। देखें दोस्तों, आई शो यू वेयर आई एम राइट नाउ। या लुक एट दिस, ये देखें अभी, ये देखें बादलों से ऊपर आ गए माशाल्लाह। ये सारे बादल हैं, हाथ में तो नहीं आ रहे लेकिन बादल ही नहीं, हजरत के धुंध है, हाँ ना बादल है। सो द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इज कि ये चीज़ें नीचे से नहीं दिखती, ऊपर आना पड़ता है। तो 2.5 घंटे का कि ओह माय गुडनेस, ये देखें जी, अब बताएं हमने स्टेरोनिया की पहाड़ियों को भी जो है ना पाकिस्तान बना दिया है। मुझे इस तरह का 11 जा रही है इस उम्र में, ये देखें जी। सो मेक श्योर गाइस, इंशाल्लाह यू मेक श्योर यू डोनेट एज मच एज यू कैन, सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल, एंड दैट्स इट रियली। अपने दोस्तों के साथ घूमना फिरना हो तो जरूर हाइकिंग कीजिएगा, इट इज वर्थ इट। देखें अभी, अल्लाह अकबर, खैर अपनी शक्ल ये देखें, फाइनली आई डोंट नो कि आप लोगों को कुछ दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा। माशाल्लाह माशाल्लाह, अभी दिखाई नहीं दे रहा कि कहाँ जा रहे हैं, ये देखें, यू कांट सी वे यू गोइंग नाउ, इंशाल्लाह यू विल गेट देयर इन द विल ऑफ अल्लाह, विद द विल ऑफ अल्लाह, दैट्स ट्रू माय ब्रदर। छोटे छोटे बच्चों को भी लोग लेकर आ रहे हैं। दोस्तों इतने टॉप पर आ गए हैं माशाल्लाह, सर्दी लगने लगी, कहाँ तक पहुँच गए, बस बुलंदी पर पहुँच आए, थोड़ा सा रास्ता बाकी है। रास्ते में गोरा माल्टा खा रहा था, मुझे बड़ा दिल हुआ, मैंने कहा यार कितने मजे से माल्टा खा रहे हैं। हमारे सईद भाई ने बोला हुक्म करो, माल्टा मिल गया। देखें वाकई में अल्लाह ताला वहाँ से एक चीज पैदा करता है जैसे हम लोगों ने सोचा भी नहीं। सो यस, माल्टा खा के इंशाल्लाह विल वॉक अ बिट मोर। हमने मैंने आपको इस तरह वीडियो में दिखाया 80 किलो का पानी दो लोग उठा के लेके जा रहे हैं मेंटल हेल्थ सपोर्ट के लिए। सो आई थिंक कुदरत से कनेक्शन हम सबको रखना चाहिए, पूरा इंसान उठा के, पूरा इंसान उठा के लेके जा रहे हैं, वाकई में मेरे जैसे दो लेकर जा रहे हैं। सी यू एट द टॉप। करते करते दोस्तों माशाल्लाह, हजरत कितना टाइम हो गया, 3 घंटे हो गए 7 माइल हमने वॉक कर ली, 7 माइल, हाउ मेनी स्टेप्स माशाल्लाह। और जिससे भी पूछ रहे हैं वो कहते हैं बस एक घंटे का रास्ता बाकी है, जिससे भी पूछ रहे हैं कोई कह रहे 40 मिनट, कोई कह रहे 1 घंटे का, 2 घंटे हो गए ये सुन रहे हैं माशाल्लाह। अभी थोड़ी सी जगह आई जो सीधी है, देखें आप देख सकते हैं, वरना तो बहुत ज्यादा चढ़ाई थी। सो
मैं हर क्लिप में ये बोलता हूँ कि सी यू एट द टॉप, बट टॉप आने का नाम नहीं ले रहा। हाउ मेनी? 600 व्हाट? ओह 600 कैलोरीज बर्न हो गए जी। ये चीजें जो है मुझे पहले चीज समझ नहीं आ रही थी कि ये क्यों कर रहे हैं, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट ये वर्थ करता है। अभी हमने देखा कि वो जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि 80 केजी का वो पानी लेकर जा रहे थे, तो कुछ लोग अपना जान लगाकर जो है वो मदद करते हैं, कुछ अपना वक्त लगाकर मदद करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाइयों ने जान भी लगाया, वक्त भी लगाया, माल भी लगाया। सो अगर आप यहाँ पर हमें कहीं कोने में मज़े से बेड में गरम गरम बैठ कर देख रहे हैं, तो आपसे गुजारिश है कि जस्ट डोनेट इंशाल्लाह, लेट्स हेल्प द ऑर्फन्स इंशाल्लाह ताला। ये यहाँ पे बहुत सारी आवाम जमा है, फाइनली गाइस अल्हम्दुलिल्लाह वी आर नील देयर इंशाल्लाह। हाथों ने काम छोड़ दिया, पैरों ने काम छोड़ दिया, मुसलसल 3-4 घंटे की वॉक, लेकिन काज बड़ा है, काज बड़ा है, सो ट्रू। तुम सलाम, ये देखिए जी फाइनली हो रहा, Alhamdulillah, yahan par unchai pe pahunche, I met this brother mashallah, this first time flag, and he's also a mountaineer as well. Brother, would you like to introduce yourself to my followers here? Assalamu alaikum everybody, my name is Aki Rahman, mountaineer, I like climbing mountains. I've got an Instagram channel, it's not a channel is it? Instagram page, yeah. Aki_Rahman, AKE_Rahman. So dosto, alhamdulillah, we went to the summit, I'm not saying top anymore, क्योंकि मैं वहाँ पर होके आया हूँ, ठीक है। तो वापसी में आते हुए हमने एक आसान ट्रैक कहीं से निकाल दिया, लोगों को फॉलो करते हुए आ रहे हैं, तो ये मौलाना ने कहा कि इस पर चलते हैं। तो देखें उन्होंने मुझे तरीके सिखाया कि इस तरह बैठ जाओ, तो मैंने कहा इस तरह बैठ जाते हैं। मौलाना कैसा लगा आपको आपका सफ़र 3.5 घंटे का? One of the best thing that I've ever done. I think I said the same thing for skydiving as well, but you all should be doing it. So see you in the car park now. जी हम हैं पाकिस्तानी, हमने ये सोचा अपना रास्ता निकालते हैं, अब पता लगेगा कि सही किया काम या गलत किया। वैसे होना तो नहीं चाहिए ऐसा, देखें सारे उधर से जा रहे हैं, माशाल्लाह बोला आ जाओ, मैंने कहा मौलाना चलो, एक दूसरे को दोनों ने बहकाया और मुझे भी यही लग रहा है, लेकिन हजरत कभी कभी जो है ना इंसान हिम्मत है मर्दा मदद तो खुदा, कभी कभी इंसान आउट ऑफ द बॉक्स कोई चीज कर ले। ये देख अच्छा कैमरा फ्रंट का था, कई हम देख रहे हैं, ऐसे ही लग रहा है। ये वहां से हाँ ना जी नजर नहीं आ रही थी वहां से, लगती है पीछे। माशाल्लाह कौन कहता है कि दरख्त पर पैसे नहीं लगे होते, ये देखें दरख्त पर पैसे लगे हुए हैं, और मैंने कुछ निकाल भी लिए, मेरे ख्याल में अभी लगाने भी पड़ जाएंगे, पूरी बात है, अमानत है ना हजरत। और ये तो नहीं निकल रहे हैं, ये तो आ ही नहीं रहे, ऊपर क्या कर ऊपर रख दूँ ना, मैं तो मजाक में निकाल दिए। चले जी ये देख सकते हैं, जो आपके रिश्तेदार बोले ना कि यूके में दरख्त पे पैसे नहीं लगते, ये देखें लगे हुए हैं। ये देखिए जी जूते के तस्मे खुल के, दिल नहीं कर रहे इनको बांधने का भी। हम पहले जब इस रूट पे जा रहे थे तो बहुत धुंध थी, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, 10 बजे से चलना शुरू हुए, 3:15 हो चुके हैं। ओह माय गॉड,
और अब तक मंजिल है कि आने का नाम ही नहीं दे रही। हजरत क्या बोल रहे हैं? हजरत तकरीबन पौना घंटा और लगेगा। ओह माय गॉड, आसानी से पौना घंटा और लगेगा। आज एहसास हुआ कि ये बेड, ये घर, ये सुकून कितनी बड़ी नेमत है। और उसके बाद हमारे साथियों ने हम पर जुल्म ये किया कि जहाँ खाना लगाया वो 10 माइल और आगे। हाँ, 10 माइल और आगे दूर है, ये एक और मसला है। लेकिन बात वही हजरत की, अगर हिम्मत नहीं करते तो इतना खूबसूरत नज़ारा शायद ही कभी देखने को मिलता। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा, बहुत वॉक की, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मज़ा बहुत आया। बस यही कहने को और कुछ नहीं है, अल्फाज ख़त्म हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, ये एक गेट आ गया है जो कि इस बात की निशानी है कि हम लोग करीब हैं। इसके बाद एक और गेट आएगा जहाँ पे भेड़ बकरियाँ थी, तो समझ लें कि हम बिल्कुल करीब आ चुके हैं। सो ये निशानियाँ बड़ी खुशी देती हैं। एक बात मैंने पहाड़ों में सीखी कि धोखा बड़ा मिलता है। आपको ऐसा लगता है बस ऐसे पहुँच जाऊँगा, लेकिन चलने में पता लगता है कुछ ऊपर कुछ नीचे। जाते वक्त हम जिसको पूछ रहे थे वही कह रहा था मजीद 2 घंटे लगेंगे। मजीद 2 घंटे जब ऊपर जाते 1 घंटे और लगा के वो भी कहते 2 घंटे और 2 घंटे और लगेंगे। फिर आखिर में हमने 50 मिनट सुने, कोई 50 मिनट तक। सर अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली दूसरा गेट भी आ गया, और भेड़ बकरियों की आवाज़ से आज तक इतना सुकून नहीं मिला जितना आज मिला है। हाँ फाइनली आप चले। और फाइनली पता नहीं आप, मैंने आप ब्लॉग बनाया था नहीं, यहाँ पर आके मैंने और मौलाना साहब ने रेस लगाई थी जोश में आकर, उसके बाद रेस लगाई ही नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल में ज़्यादा से ज़्यादा 15 मिनट और हो जाएंगे, मुकम्मल 6 घंटे की वॉक, पता नहीं 30,000 स्टेप्स के करीब। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस बिल्कुल वहाँ पर आ गए जहाँ से गए थे, कार पार्क के पास। यहाँ के लोग इंग्लिश नहीं बोलते हैं, पता नहीं कौन सी ज़बान बोल रहे हैं, वेल्श अजीब किस्म की ज़बान बोल रहे होते हैं। तो ये मिसकॉन्सेप्शन है कि सारे गोरे इंग्लिश बोलते हैं, नहीं भी सारे गोरे इंग्लिश नहीं बोलते हैं। कुछ लोग ये देखें, देखें क्या लिखा हुआ है, फायर असम्बली पॉइंट मन यम मुंग टंग, पता नहीं क्या अजीब किस्म की ज़बान बोल रहे होते हैं यहाँ के लोग। लेकिन ऊपर तक ट्रेन भी जाती है, लेकिन बिल्कुल ऊपर नहीं जाती, जितना हम ऊपर गए तो उससे 3 गुना कम ट्रेन जाती है। तो फैमिली के साथ आउटिंग के लिए अच्छी जगह है, अगर आप उनको ट्रेन पर लेके जाना चाहें। सो अभी जाते हैं बारबेक्यू के लिए, एंड इसके बाद व्लॉग का होगा अख्तिताम। ये पता चलेगा कि अल्लाह ताला ने हर इंसान की एक हद रखी हुई है, वाकईतन पाँव जेली बन गए, चले नहीं जा रहा था, बट अल्हम्दुलिल्लाह मज़ा बहुत आया, रिग्रेट कोई नहीं है, पछतावा तब होता जब ना किया होता। तो कभी कभी इस तरह का इकदाम कर लेना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली गाइस लुक, दे जस्ट गिव मी व्हेन आई केम डाउन द हिल, आई डोंट नो व्हाई देयर इज नोबडी गॉट इट, बट आई थिंक आई वाज द ओनली वन हु रियली वेंट टू द समिट। खरीद तो सब खरीद सकते हैं। यस गाइस आई बॉट इट, यस। सो दैट्स इट फॉर नाउ, लेट्स गो फॉर द बारबेक्यू, एंड आफ्टर दैट व्लॉग हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। गाइस आज तक मुझे कभी ज़िंदगी में गाड़ी इतनी कंफर्टेबल नहीं लगी जितनी आज लग रही है, बैठ के ऐसा लग रहा है कि जैसे दिल को सुकून मिल गया। सो नाउ वी गोइंग 21 मिनट्स मोर इंशाल्लाह टू मीट द धोखेबाज पीपल हु गेव अस अ बिग धोखा, एंड दे वर मोटिवेटिंग अस ऑल द वे, एंड शाहनवाज वाज लाइक ओह माशाल्लाह क्या नज़ारा अल्हम्दुलिल्लाह फुल तलफ्फुज़ के साथ, जैसे ही आया बंदा गायब हो गया। सो लेट्स मीट देम, and I'm going to give the WhatsApp messages in this video inshallah, make sure you send them as many messages as you can inshallah. अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, माशाल्लाह अभी यहाँ पे सबने बारबेक्यू किया, और आप ये देख सकते हैं ये जो पहाड़ पर नहीं चढ़े थे शाहनवाज मौलाना आसिफ वगैरह, वो यहाँ पे थोड़ी बहुत खिदमत कर रहे हैं। और ये आप देखें मौलाना आसिफ अच्छी खासी मेहनत कर रहे हैं। सो मज़ा बहुत आया,
बहुत अच्छा एडवेंचर था, बहुत यूनिक था, और आप ये नज़ारा चेक करें। नो जस्ट व्लॉग, ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह। सो या दैट्स इट, कांट से टू यू शुड आल्सो गो एंड विजिट दिस काइंड ऑफ प्लेसेस बिकॉज़ यू डोंट हैव वन। दोस्तों अगर ये भाई नहीं होता ना तो शायद मैं पहाड़ से वापस नहीं आ सकता, उन्होंने मुझे दो माल्टे खिलाए। सो मेक श्योर यू गाइस फॉलो हिम ऑन टिकटॉक विच इज मोहम्मद सईद 51। He is not 51 year old, but that's his username. So make sure you follow him. Inshallah, final clip. I promise. Yeah, guys, can you say Allah Hafiz, Khuda Hafiz, and how do you say thank you in Welsh? Yaduch to my vlog. Yaduch or Yaduch something. Okay, ji, Allah Hafiz.